Assalamu alaikum. How are you? Today we are making chicken karahi. First of all, we have to take cooking oil. Pour some cooking oil into the pan. Now we have these medium size onion, slice onion. ये अब हम ऐड करेंगे ऑयल में. Take a spoon and saute these प्याज. इस अनियन को ये देखें ना, इसका अभी पिंकिश कलर है और हमने इसको लाइट ब्राउन कलर में चेंज करना है. अब हमारे पास ये फाइनली स्लाइस जो हैं वो गार्लिक और जिंजर हैं, ये भी हम ऐड कर देते हैं. ये अब चिकन है हमारे पास तकरीबन 1 किलो है, तो अब हम चिकन भी ऐड कर देंगे. चिकन ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक चिकन अपना कलर ना चेंज कर दे. जी, तो ये हमारी चिकन जो है वो ऑलमोस्ट फ्राई हो चुकी है. And we have Isha with us. Hello. आज मम्मा बनाई है चिकन फ्राई. चिकन फ्राई वो बनाती है बहुत टेस्टी. Yes, तो इंशाल्लाह अब हम क्या ऐड करेंगे इसमें? Salt. Yes, of course, salt. अच्छा जी, अब हम ये ऐड कर रहे हैं इसमें salt. मम्मा सॉल्ट के बाद क्या करेंगे? सॉल्ट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिलीज. रेड चिली. मम्मा रेड चिली तो आपके पास नहीं है, ग्रीन चिली है. Yeah, we have green chilies and red chili powder. Okay. Okay. अब हम इसमें ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर, टर्मरिक पाउडर, हल्दी, राइट. और इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे. मम्मा टमाटर कब डालेंगे? अभी हम ऐड करते हैं बेटा इसमें टमाटोज. अच्छा जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर. नो मम्मा, इतना ज़्यादा नहीं. नो, मिर्ची लग जाएगी. ओके, आई थिंक इट्स इनफ because children don't like spices, you know. Okay, तो actually today we don't have the red chili flakes. तो जो है हमने ऑल्टरनेटिव रेड चिली पाउडर यूज़ किया है. फाइन. इफ़ यू हैव रेड चिली फ्लेक्स तो आप इसमें कढ़ाई में ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च. फाइन. अब हमारी चिकन जो है वो अच्छी तरीके से, जो हमने इसमें स्पाइसेस ऐड किए थे और चिकन जो है वो अच्छी तरीके से मसाला भून चुका है. अब हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं वी हैव tomatoes. Hello Ahmed. Hello. These are 2 oranges with me. Okay, ये हमने 6 tomatoes थे और ये हमने इसमें ऐड कर दिए. Yes, इनसे अच्छी जो है वो कढ़ाई की ग्रेवी बनेगी. और now we have green chilies. Yes. अभी तो डाली थी. नो, अभी मैंने ऐड की थी रेड चिली पाउडर. अब हम ग्रीन चिलीज ऐड करके इसको जो है वो थोड़ी देर के लिए ढक देंगे. तो जी, अब हमारे पास ये मसाला जाते हैं कुछ. इनमें है ज़ीरा, साबुत धनिया, सब्ज़ इलायची और ये सफ़ेद मिर्च और काली मिर्च. अब हम इन सबको जो है वो मोटा मोटा सा कूट लेंगे और फिर वो ऐड कर देंगे अपनी कढ़ाई में. कढ़ाई में जो हमारे टमाटर हैं वो गल चुके हैं और अब सिर्फ इसकी भुनाई बाकी है. ये हमारी कढ़ाई जो है वो अब रेडी है और अब हम इस पे एंड में फॉर गार्निशिंग चिकन की. यस, चिकन की